हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑटोमोबाइल गैराज। तो आज हम एक्टिवा के गार्ड को वेल्डिंग कर रहे हैं। मीन्स हम इसको कॉपर वेल्डिंग कर रहे हैं। मीन्स इसे ब्रेजिंग भी बोलते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू।